بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام ہے خواجہ محمد عمر اور آپ دیکھ رہے ہیں کارمیٹ پی کے. آپ سوچ رہے ہوں گے یہ کیا شروع میں چل گیا. اصل میں یہ دو چیزیں آج آپ کو بتانی تھی, اور جتنے بھی لوگ اس وقت پریشان ہیں شمالی علاقہ جات کی طرف آنے کے لیے, ایک تو ساون کا مہینہ چل رہا ہے وہ آپ نے خبردار رہنا ہے. دوسری جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ اس شخص کی ہے جو گاڑی کے اندر تھا. یہ جو ویڈیو ابھی آپ نے دیکھی, یہ شکیل بھائی ہیں شنکیاری کے, یہ جس وقت گاڑی بہہ رہی ہے وہ گاڑی کے اندر تھے. ان کی سروائیول سٹوری ہے بیسیکلی, اور کہیں نہ کہیں میری لائف سے بھی اس کا بہت گہرا تعلق ہے, وہ میں نے آپ کو بتانا ہے. اور آپ میں سے کوئی جن کی کوئی جاب میں ایشو چل رہا ہے یا جن کو جاب نہیں مل رہی, یا وہ لوگ جنہوں نے ادھار دیا ہوا ہے اگلا بندہ پیسے واپس نہیں کر رہا ہے, یا کسی سے ادھار لیا ہے اب اسباب نہیں ہے کہ واپس کیسے کریں, یعنی کہ کسی نہ کسی آپ پریشانی میں, گھریلو پریشانی میں مبتلا یا معاشی پریشانی میں, تو آپ لوگوں نے ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھنی ہے. ایک پکا ٹھکا علاج آپ کو بتاؤں گا. علاج تو نہیں ہے, ایک چیز ہے وہ بتاؤں گا, وہ آپ کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. پہلے بات کرتے ہیں شکیل بھائی کی, اور پھر وہ کیسے میرے لائف کے ساتھ اس کی جو سٹوری ہے وہ میچ کرتی ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. تو شکیل بھائی از بیسیکلی ورکنگ ان شنکیاری, یا وہ کہیں شنکیاری پہ کام پہ گئے ہوئے تھے. تو گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے, اچانک پیچھے سے ریلا آیا بارش کا, تو وہ گاڑی بہا کے لے گیا. شنکیاری کی ہی بات ہے یہ. تو جون جون گاڑی پانی میں بہتی جا رہی تھی, تو وہ گاڑی کے اندر ہی تھے, تو وہ اپنا یہ بتاتے ہیں کہ یار پتہ کیا ہوا, میں گاڑی میں بس گاڑی پارک کر رہا تھا تو اچانک ایک جھٹکا لگا, تو آئی واز ان واٹر, پانی ادھر سے مجھے پریس کر رہا ہے گاڑی کو ادھر سے. پہلے میں نے کوشش کی لیفٹ سائڈ کا دروازہ کھولنے کی, گاڑی یوں گھومی جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑی گھوم رہی ہے پانی میں مسلسل, تو وہ کھل نہیں پایا. پھر میں رائٹ سائڈ کا کھولنے کی کوشش کی, گاڑی گھوم چکی تھی, پانی کا پریشر دبا رہا تھا, گاڑی کھل نہیں پا رہی تھی. اچانک ہوا یہ کہ جیسے ویڈیو میں ابھی آپ دیکھیں گے کہ گاڑی الٹ گئی, چھت کے بل ہو گئی اور ٹائر اوپر ہیں, اب وہ گاڑی کے اندر ہی ہیں. آگے مسئلہ تب خراب ہوا جس وقت انہوں نے دیکھا, کیونکہ علاقے کے تو واقف تھے, انہوں نے کہا یار آگے دو پل آ رہے ہیں تو کیا ہوگا, سمجھ نہیں آ رہی تھی. اچانک شیشہ ٹوٹا فرنٹ کا, تو یہ نکل آئے باہر, یا توڑا انہوں نے یا ٹوٹا, اس وقت تو بندے کو پتہ نہیں چلتا حالات کیا ہو رہے ہوتے ہیں. باہر نکل کے آئے, اب پانی کے ساتھ بہتے جا رہے ہیں. آگے گئے تو وہی پل والا خوف تھا, یار آگے دو پل آ رہے ہیں, میری تو واٹ لگ جانی ہے, اب میں کیا کروں گا, مر ہی نہ جاؤں. چار بچے ہیں ان کے, اکلوتے آدمی ہیں یہ گھر کے کمانے والے. بہرحال گئے آگے, تو ایک پل کراس کیا تو پانی یہاں سے بھی آ رہا تھا, دوسری سائڈ سے بھی آ رہا تھا, وہاں بھنور بنا ہوا تھا, بھنور میں پھنس گئے یہ. اب بھنور میں پھنسے جس وقت, تو تقریباً اپنی طرف سے ان کا یہی تھا کہ میری ڈیتھ یقینی ہے. کہتے ہیں میں نے کلمہ پڑھ لیا, درود شریف پڑھ لیا, تو اب ایک دفعہ پانی نے مجھے کھینچا نیچے, پھر میں اوپر آیا. پھر اچانک میرے ذہن میں آیا یار یونس علیہ السلام والی دعا کہ مچھلی کے پیٹ میں تھے تو انہوں نے پڑھا تھا کیا, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اب یہ آیت کریمہ بھی کہلاتی ہے, اور ظلمت کہتے ہیں اندھیرے کو, تو ظلمتوں میں سے میں نکالنے والی یہ دعا ہے, قرآن پاک میں بھی ذکر ہے اس کا. تو بہرحال کہتے ہیں میں نے, مجھے یاد آیا میں نے وہ پڑھی, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, ایک دفعہ پانی نے کھینچا, پھر انہوں نے پڑھا, پھر پانی نے کھینچا. اب تقریباً یہ سرٹن تھے کہ بس اب میں گیا, کیونکہ پانی بہت تیزی سے نیچے بھنور میں, آپ کو پتہ ہے جب بھنور میں کوئی چیز پھنستی ہے تو وہ سیدھی نیچے جاتی ہے باٹم میں. تو تیسری دفعہ انہوں نے جب پڑھا, اور ہی واز سرٹن کہ آئی ایم اباؤٹ ٹو ڈائی ناؤ, اللہ حافظ دنیا, یہ وہ, ایک ہاتھ آیا, اس نے کھینچا انہیں پانی سے باہر, رسی لگائی ہوئی تھی اور انہوں نے پل آؤٹ کر دیا. پل آؤٹ وہ بعد میں بھی کر سکتے تھے کہ خدا نخواستہ ان کی زندگی چلی جاتی, تو صرف آیت کریمہ پڑھنے کی وجہ سے پانی میں ڈوبتے ڈوبتے اللہ نے ان کی امداد کی اور پانی سے زندہ سلامت باہر نکال دیا.
अब आप लोग सोच रहे होंगे गाड़ी का क्या हुआ, तो ये पिक्चर्स मुलाहिजा कीजिए। गाड़ी का सत्यानाश हो गया, पहले ही आल्टो थी, ठीक है। महरान के साथ क्या होना था आप अच्छी तरह समझ सकते हैं। इतने प्रेशर में, इतने एक्सट्रीम प्रेशर में और पत्थरों के साथ टकरा के महरान, क्या कोई भी गाड़ी होती उसका चिकना चूर होना यकीनी था, और वही हुआ इस गाड़ी के साथ। हालत चेक करें, हालत ख़त्म हो चुकी है, मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो चुकी है। लेकिन मेरा ख्याल है कि शकील भाई को अफसोस कोई भी नहीं होगा कि अल्लाह ने ज़िंदगी दोबारा उन्हें अता की। गाड़ियाँ, वो क्या कहते हैं, सर सलामत तो टोपियाँ बहुत, अल्लाह पाक उन्हें इससे भी बड़ी और इससे भी लग्जरी गाड़ी अता फरमाए। और ऐसे जितने भी लोग हादसात का शिकार होते हैं, अल्लाह सबका नेमुलबदल, बेहतरीन नेमुलबदल जो लॉस हुआ उनका उसका अता करे। अब मेरे साथ कैसे जुड़ती है ये कहानी, ये आप लोगों ने प्लीज़ ज़रूर सुनना है, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैं बड़े अरसे से चाह रहा था ये स्टोरी आप लोगों को सुनाने के लिए। क्योंकि मेरे जितने भी भाई दोस्त देख रहे हैं ये चैनल, कोई ना कोई किसी ना किसी परेशानी में लाइफ की उलझा हुआ फंसा हुआ ही है। हुआ ये कि अब मैं किस्सा सुनाने लगूँ, थोड़ा सा टाइम लूँगा आपका, और यकीन करें आप ये सुनने के बाद अगर अमल करेंगे आपकी लाइफ कैसे चेंज होती है आप हैरान रह जाएंगे। 20,000 रुपये की मैं नौकरी करता था 2017 में, टीचर था। मेरा एजके यूनिवर्सिटी से कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो गया था, तो एक प्राइवेट स्कूल में टीचिंग कर रहा था, तो हालात टाइट थे। मैं गया एक स्कूल में, मैं नाम ले लेता हूँ, मेरे मोहसिन है तो नाम तो लूँगा, IIUI स्कूल एंड कॉलेजेस मानसेरा में, मुर्तज़ा साहब होते हैं, हु इज़ द CEO ऑफ द स्कूल, उनके पास गया। उन्होंने कहा जी हाँ भी कैसे आना हुआ, मैंने कहा मैं आपके पास जॉब इंटरव्यू के लिए आऊँ, मुझे एबटाबाद रोज़ आना जाना पड़ता है, 20,000 रुपये तनख्वाह है मेरी, शादीशुदा मैं आदमी हूँ, 10,000 रुपये मोटरसाइकिल की किस्त चली जाती है, 4,000 रुपये पेट्रोल के लग जाते हैं, 6,000 रुपये टोटल मेरे पास रह जाता है महीने का, फिर रमज़ान में भी मुझे जाना पड़ता था, बारिश में भी धूप में भी सत्यानाश हुआ हुआ था, और महीने में 6,000 रुपये बचते थे मेरे पास, परेशानी वैलिड थी मेरी। मैं आया इनके पास कि मेरे घर के बिल्कुल पास हैं आप, तो मुझे वॉकिंग डिस्टेंस पे हैं तो यहाँ पे हो जाए, भले 20 ही आप 1,000 रुपये दे दें तो मुझे वो कम अज़ कम 4,000 पेट्रोल का बच जाएगा और फिर मेरा आना जाना भी आसान हो जाएगा। इन्होंने मेरा इंटरव्यू किया, बाहर हाल फिर इन्होंने कहा शादीशुदा, मैं कहा जी हाँ शादीशुदा, उन्होंने कहा बाल बच्चा, मैं कहा नहीं, कहते हैं कितना अर्सा हुआ शादी को, मैं कहा 3-4 साल हो गए, तो कहते हैं क्यों नहीं हुआ, उनका मतलब ये था कि हम जानबूझ के नहीं ट्राई कर रहे या क्या वजह है, मैं कहा अल्लाह की तरफ से जी, हमारा तो कुछ भी सीन नहीं है। उन्होंने कहा यार मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, हाजी अब्दुल वहाब साहब के पास एक अरबी आया, उसने कहा कि यार हाजी साहब अस्सलाम वालेकुम, मसला ये है कि मैं शादियां कर चुका हूँ काफ़ी सारी, औलाद नहीं हो रही मेरी। वो हाजी साहब तब के, उन्होंने कहा यार तू कुरान नहीं पढ़ता, कुरान पाक में अल्लाह पाक ने फरमाया अस्तगफार करो तो मैं तुम्हें बाग दूंगा, बेटे का जिक्र है, बेटे दूंगा, बाग दूंगा, प्रॉपर्टी, यानी कि गर्ज दुनिया की हर जो नफसानी ख्वाहिश है इंसान की दुनिया में होना चाहिए वो सब अल्लाह ने कहा मैं अबंडेंस में दूंगा तुम्हें, तुम अस्तगफार करो सारे। उन्होंने कहा अच्छा तो मैं क्या करूं, उन्होंने कहा ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, 360 दफ़ा पढ़ो अव्वल आखिर, 3-3 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ के अल्लाह खैर करेगा, चला गया। 8-10 साल बाद वापस आया तो आई साहब को मिला दोबारा, तो सलाम दुआ की, कहा हाजी साहब पहचाना, हाजी साहब कहाँ से पहचाने, वो 10 साल पहले, फिर हाजी साहब को हज़ारों बंदे रोज़ मिलते हैं, हाजी साहब को तो नहीं पता। उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने बताया कि यार मैं इस तरह आपके पास आया था, औलाद नहीं हो रही थी, पैसा बहुत था, औलाद नहीं हो रही थी, तो आपने वजीफ़ा बताया था। कहते हैं अच्छा क्या हुआ फिर, कहते हैं जी मैंने वजीफ़ा किया तो फ़ौरन बाद ही मुझे अल्लाह ने जुड़वा बैठते अता फरमाए। क्या बात है यार। उन्होंने कहा हाजी साहब अगले साल फिर जुड़वा बैठे हुए, वेरी गुड यार मुबारक हो। हाजी साहब तीसरे साल फिर जुड़वा बैठे हुए, उन्होंने कहा क्या बात है यार मज़े हो गए तेरे तो। तो ये ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन की बरकत है। तुम भी ये किया करो, मुर्तज़ा साहब ने मुझे कहा, तो अल्लाह खैर करेगा, नौकरी फ़िलहाल नहीं है, तुम अमल शुरू करो, अल्लाह तुम्हारे हालात बेहतर कर देगा। मैं वैसे भी गया था उनके पास नौकरी के लिए पूछने के लिए, तो इतना अफसोस नहीं हुआ कि उन्होंने नौकरी पर नहीं रखा, बहरहाल मैंने अमल शुरू कर दिया। आप यकीन करें, अब मैं स्टोरी सुनाऊंगा लाइफ चेंज कैसे होती है। अब आपके जहन में है ना मेरे 6,000 रुपये सिर्फ महीने के बचते थे एंड में, अब मैंने घर भी खर्चा देना है, अपना भी रखना है, बेगम को भी 1,000-2,000 देना है, पीछे क्या बचता है, कुछ भी नहीं, ठीक है। अब ये हालात थे मेरे, मैंने शुरू कर दिया जिक्र। हफ्ता नहीं गुजरा तो हारिस को, हॉर्स पावर पाकिस्तान, अल्लाह इनको बहुत बहुत अता फरमाया, मैंने इन्हें कॉल की, मेरे पास स्पॉन्सर नहीं है यार कुछ करें, उन्होंने 2 नंबर दिए मुझे, एक सिग्मा मोटर स्पोर्ट्स का और एक न्यू पार्क ट्रेडिंग का, कि इनसे रब्ता कर लो शायद ये आपको दे दें।
मैंने बात कर ली, ये दे देंगे। मैं कहा अच्छा इतना आसान है। मैंने पिंडी मुझे करीब पड़ता था, मैंने इन्हें कॉलिंग की न्यू पार्क को, तो उन्होंने कॉल ना उठाई। मैं कहा अच्छा ठीक है। ज़ुबैर भाई को कॉल की सिग्मा मोटर स्पोर्ट्स पे, उन्होंने कहा आ जाओ। सिग्मा मोटर स्पोर्ट्स पे गया, वीडियोस बनाई, वापस आया। अच्छा 6000 बचता था ना उस वक्त, मुझे इन्होंने दिया था पैसे, बताऊँ ना बताऊँ, बता देता हूँ, 8-10 वीडियोस की थी या कम की थी, मुझे इन्होंने दिया 45,000 रुपया कि ये लो जी जाओ, ये तुम्हारी फीस है। मैं आ गया। अब जिस बंदे के पास 6000 रुपया महीना बचता है, इकट्ठे 45,000 उसके पास आ जाए, उसका क्या आलम होगा। थैंक यू अल्लाह जी, थैंक यू सो वेरी मच। ये करके अभी मैं खुशी इंजॉय ही कर रहा था, 2 वीडियोस अपलोड हुई, तीसरी वीडियो अभी अपलोड नहीं हुई थी, न्यू पार्क से कॉल आ गई, क्या आप हमारे लिए वीडियोस बनाएंगे। मैं कहा क्यों नहीं बनाऊंगा जी। उधर से उनके साथ स्पॉन्सरशिप डील होगी मेरी। अब भाई मैं स्लो नहीं था, ठीक है, जिक्र भी कर रहा था साथ साथ, ईमान और ताज़ा हो गया मेरा। अब ये महीने 2 महीने की स्टोरी सुना रहा हूँ, जब से मैंने जिक्र शुरू किया था। आपके जहन में है ना 6000 रुपये बचते थे, अब कितना हुआ 45,000 मुझे लाहौर से आ गया। न्यू पार्क से डील साइन होगी। अभी मैं 2-3 दिन एबटाबाद गया, वापस आ रहा था छुट्टी करके स्कूल से, IIUI से कॉल आ गई कि आ जाएं जी वैकेंसी खाली है। मैं गया, अब मैंने उन्हें बताया हुआ था 20,000, वो कहते हैं क्या आपने 25,000 बताया था ना, 25,000 पे आपको साइन कर देते हैं। 25,000 उधर से हो गया, न्यू पार्क के साथ भी कॉन्ट्रैक्ट हो गया, 45,000 उधर से आ गया। मैं तो पागल हो गया खुशी से। क्यों पागल हुआ, 6,000 बचता था महीने में, और 6,000 वाले को एक महीने बाद ही इतना कुछ मिल जाए तो उसने पागल ही होना है। अभी मैं स्कूल से वापस आ रहा था तो कॉल आ गई कि मेरा बेटा अब्दुल्ला, उसकी खुशखबरी मिल गई। ओ माय गॉड, सब कुछ जो जो अल्लाह पाक ने फरमाया था, बेटे का कहा था अल्लाह ने, अल्लाह ने बेटा ही दिया। माल का फरमाया अल्लाह पाक ने कि मैं दूंगा, माल भी मिल गया। फिर ज़ाहिर है यूट्यूबर बनता है, अल्लाह पाक इज्जत शौहरत भी दे देता, तो वो सेल्फीज़ भी शुरू हो गई, वो वीडियोज़ वायरल होना शुरू हो गई, और वो चैनल कहाँ से कहाँ पहुँच गया। तो 1-2 महीने में काया पलट गई। किस वजह से? उसी वजह से जिस वजह से यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में अंधेरों में उन्होंने अल्लाह को पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, अल्लाह ने उन्हें मछली के पेट से निकाल दिया। जुल्मतों में, अंधेरों में फंसे हुए थे वो, मछली के पेट का अंधेरा, मछली खुद गहरे पानी में थी, पानी के ऊपर भी गहरा आपको अंधेरा मिल रहा है, उसके बाद रात का आलम है, यानी कि अल्लाह पाक फरमाता है अंधेरों के अंदर डूबे हुए थे वो, अंधेरा दर अंधेरा दर अंधेरा, वहाँ से यूनुस ने पुकारा, हमने सुना और उसे निकाला। शकील भाई पानी में डूब रहे थे, डूबते डूबते उन्होंने अल्लाह को याद किया, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, अल्लाह ने वहाँ से निकाल दिया। मैं बिल्कुल मायूस हो चुका था, डूब चुका था, आई वॉज लिटरली नोबडी, कुछ भी नहीं था। मैंने पुकारा अल्लाह को तो अल्लाह ने कहा मोस्ट वेलकम, अल्लाह ने मुझे वहाँ से निकाल दिया, ठीक है। तो ये वीडियो बनाने का मकसद यही था कि हादसात होते रहते हैं लाइफ में, मुश्किलात आती रहती हैं लाइफ में, लेकिन ये जिक्र आप करेंगे 360 दफ़ा अव्वल आखिर, 3-3 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ के, तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपके हालात भी चेंज कर देगा। हम अक्सर वीडियोस बनाते रहते हैं, काम ही हमारा वीडियोस बनाना है, ये गाड़ी ऐसी, ये गाड़ी वैसी, अक्सर आप लोग देख के कहते होंगे यार काश मेरे हालात अच्छे होते तो मैं ले लेता। आज मैंने कुंजी दे दी आपको, आपके हालात बदलेंगे इंशाल्लाह। ईमान होना चाहिए, 5 वक्त की नमाज होनी चाहिए। ये बात आप, ये पहली बात है कि जो बेनमाजी है उसकी कोई दुआ कबूल नहीं होती, ये बात ध्यान में रखनी है आपने। बेनमाजी की नहुसत 40 घर आगे पीछे दाएं बाएं जाती है, ठीक है। अकीदतन मुसलमान है, कलमा पढ़ने वाला, अमलन काफर है अगर वो नमाज नहीं पढ़ता तो, क्योंकि वो हय अला सलाह वो कहते हैं अच्छा जी आ रहे, ओ भाई नमाज पढ़ ले, कपड़े गंदे हैं यार मैं बांध, कमाल है यार, मर जाएंगे ना जब मुनकर नकीर आते हैं। तो उसको एक मंजर दिखाया जाता है कि सूरज डूब रहा है, तो हिसाब किताब देने के बजाय वो कहेगा यार मैं नमाज पढ़ लूँ यार, असर का टाइम जा रहा है, तो वो पता चल जाएगा कि तू तो पक्का नमाजी था, ज़िंदगी में भी नमाज का ख्याल रखता था। फिर जिसका वो क्या कहते हैं कि क्यामत के दिन पहला सवाल नमाज का होगा, जिसने पहला सवाल आसान कर दिया, हल कर दिया, सही जवाब दे दिया, बाकी मामला भी आसान हो जाएंगे। तो पहली शर्त नमाज है भाई, नमाज पढ़ें, मोमिन की मेराज है, नबी की आंखों की ठंडक है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोगों ने नमाज पहले काम करनी है, फिर आपने ये करना है। और इंशाल्लाह
اللہ محتاج نہیں ہے, ہم لوگ محتاج ہیں. اللہ وسائل کا وہ نہیں ہے پابند, ہم پابند ہیں. وسائل ہوں گے تو کچھ کریں گے نا. تو اللہ غفور الرحیم ہے, جتنا بڑا اللہ اتنی بڑی اللہ سے آپ مانگ رہے ہیں, اللہ دینے والا ہے, ایمان رکھیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی حالات اچھے ہو جائیں گے. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, اور آپ یقین کریں یہ بات کر کے میں نے اپنے دل اور دماغ سے بہت بڑا بوجھ اتارا ہے کہ اگر میں سکسیزفل ہو سکتا ہوں, میں زندہ مثال ہوں آپ کے سامنے, اگر میں سکسیزفل ہو سکتا ہوں تو آپ کیوں نہیں ہو سکتے. ضروری نہیں ہے یوٹیوب پہ ہی سکسیزفل ہوں آپ, اور لائف میں کافی ساری چیزیں ہیں ان میں سکسیزفل ہو جائیں گے, جو مشکلات ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کے اتنے بڑے بڑے معجزے ہوئے ہیں, میں آپ کو بتانے بیٹھا تو گھنٹہ لگ جائے گا, جو میرے نالج میں, جو میرے نالج میں نہیں ہے وہ تو انکاؤنٹیبل ہے, اللہ ہی جانتا ہے. تو آپ یہ ذکر شروع کریں, لائف چینج ہو جائے گی آپ کی انشاءاللہ. تھینک یو سو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم.